बड़ी स्पीड में आ रही थी सडन। एक शख्स के सर के ऊपर जो था ना खज्जियों को टोकरा रखा हुआ था और वो लेकर चला जा रहा है बीच लाइन के ऊपर चला जा रहा है जी। अल्लाह तबाला ने उसकी कान की जो थी ना आवाज़ वो बंद कर दी पूरा। ये वो चला जा रहा है धुन में जा रहा है वो रेल उसके ऊपर चढ़ गई। हाथ कहीं पड़ा है, टांगे कहीं पड़ी है, टोकरा कहीं पड़ा, कुछ नहीं पड़ा हुआ है,